रिसोर्ट में, गोड्डा के रिसोर्ट में काम करने के लिए डीजे का। और यहाँ का माहौल से तो लग रहा है पूरा साइलेंट हो चुका है। अब हम लोग सामान समेटेंगे, उसके बाद घर की ओर प्रस्थान करेंगे। और मैं कहना चाहूँगा, अगर आपको ये सेटअप अच्छा लगा तो साक्षी साउंड गोड्डा शिवपुर से संपर्क करें। धन्यवाद।